आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके ओप्पो फ़ोन में टाइपिंग करने पर कीबोर्ड में प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पे टाइपिंग नहीं हो रहा है, तो ये प्रॉब्लम ठीक कैसे करें। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग्स में नीचे आइए, नीचे आने पर ये ऐप्स आएगा, ऐप्स पे क्लिक करिए। ऊपर ये ऐप मैनेजमेंट आएगा, इस पर क्लिक करिए। ऐप मैनेजमेंट में आने के बाद आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। अब यहाँ पे आप नीचे आइए और नीचे आने पर आपको ये मिलेगा जी बोर्ड, तो जी बोर्ड पर क्लिक करिए। उसके बाद ये फोर्स स्टॉप आएगा, इस पर क्लिक करिए। नीचे फिर से फोर्स स्टॉप करिए। नीचे इसके स्टोरेज यूसेज पे क्लिक करिए, क्लियर कैशे पे क्लिक करिए, क्लियर डेटा करिए। अब ये डिलीट या फिर ओके करिए। तो ये करने से कोई डेटा डिलीट रीसेट नहीं होता है। तो यहाँ पे ये करने के बाद बैक आ जाइए। बैक आने पर अब सेटिंग में नीचे आएगा ये एडिशनल सेटिंग्स, तो इस पर क्लिक करिए। अब यहाँ पे आएगा ये कीबोर्ड एंड इनपुट या फिर कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड, तो इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ये करंट कीबोर्ड आएगा, नीचे मैनेज कीबोर्ड आएगा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे अगर आपका ये जी बोर्ड बंद है तो जी बोर्ड ऑन करिए। ये ऑन करने के बाद बैक आइए, करंट कीबोर्ड पर क्लिक करिए। अब ये जी बोर्ड आएगा, यहाँ पे जी बोर्ड पे क्लिक करिए, जी बोर्ड सेलेक्ट करिए। अब जी बोर्ड सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से बाहर आ सकते हैं और अब चेक करिए आपके ओप्पो फ़ोन में कीबोर्ड में टाइपिंग करने पर कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।